दोस्तों ये है डाबर हनी टस। डाबर हनी टस जो कि खांसी वाले पेशेंटों के लिए काफ़ी अच्छा रिजल्ट होता है इसका, जो कि 100% आयुर्वेदिक होती है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं देखा जाता। इसका MRP 118 रुपये होता है और सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाती है। इसमें होता है हनी, तुलसी, मलट्ठी वगैरह पाया जाता है। ये बच्चों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा सेफ़ होती है। बच्चों में इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं देखा जाता। बच्चों को 1-1 चम्मच दिन में 4 बार गर्म पानी के साथ देना चाहिए और बड़ों के लिए 2-2 चम्मच दिन में 4 बार गर्म पानी के साथ लेना चाहिए। बाकी सिरप के मुकाबले इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखा जाता है और 100% आयुर्वेदिक और कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता इसका। बहुत ही सेफ़ कफ सिरप है, इसका यूज़ ज़रूर करना चाहिए। सभी मेडिकल स्टोर पे आम मिल जाता है।